छोटी छोटी टिप्स भी बड़े काम की होती हैं डेली लाइफ में। तो लहसुन अगर खूब सारा छीलना है तो इस तरीके से ना गर्म पानी में थोड़ी देर डाल के रख दो और उसके बाद छील लो, बहुत आसानी से जाता है। और ये छोटी सी टिप ना बहुत काम आती है अगर आपको खूब सारा लहसुन छीलना है तो इसलिए जब भी आप खूब सारा लहसुन छीलने बैठो तो इस तरीके से ना आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, इस मेरी छोटी सी टिप को। और ऐसी ही बहुत इंटरेस्टिंग ना डेली लाइफ वाली टिप्स मैंने अपने चैनल पर सब डाल रखी हैं, ज़रूर देखना। बाय बाय।